नवी दिल्लीत आयोजित छप्पन्नाव्या राष्ट्रीय खो खो अजिंक्यपद स्पर्धेचा खिताब महाराष्ट्रानं पटकावला आहे महाराष्ट्रातल्या पुरुष आणि महिला दोन्ही संघांनी या स्पर्धेचं विजेतेपद पटकावलं आहे सत्तावीस मार्च ते एक एप्रिल दरम्यान पार पडलेल्या या स्पर्धेत सुमारे त्र्याहत्तर संघातून एक हजार तीनशेहून अधिक खेळाडूंनी सहभाग घेतला होता पुढच्या वर्षी इंग्लंडमध्ये होणाऱ्या खो खोच्या जा जागतिक अजिंक्यपद स्पर्धेच्या दृष्टीनं ही स्पर्धा महत्त्वाची होती पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी तळागाळातल्या क्रीडा प्रकारांना राष्ट्रीय स्तरावर आणण्यासाठी प्रोत्साहन दिलं असून खो खो या क्रीडा प्रकाराला जागतिक स्तरावर नेण्यासाठी आपल्याला नक्कीच यश येईल असा विश्वास खो खो महामंडळाचे अध्यक्ष सुधांशू मित्तल यांनी व्यक्त केला आहे भारत सरकार का बहुत आभार है प्रधानमंत्री जी का उन्होंने देश की माटी के खेलों को जो विश्व भर में पहुंचाने का बीड़ा उठाया है उसी के चलते आज ये खेल सैतीस देशों में खेला जाता है और उनके उत्साह से उनके प्रोत्साहन से हम इसको विश्व स्तरीय गेम बनाने में सफल होंगे महाराष्ट्र खिलाड़ू ने ही विजेते आनंद व्यक्त किया अभी तो हम लोग ने बहुत अच्छी प्रैक्टिस की है इसलिए हम लोग इतना मतलब इतने बड़े लेवल पे जीते हैं बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत मुझे खुशी की बात है कि हम लोग इतने जीते हैं ये बहुत हमारे लिए प्लेटफॉर्म जरूरी था क्योंकि बहुत साल से खो खो एक बेस में था अभी उनको ग्लैमर जो मिला है उसकी वजह से सारे प्लेयर्स एक पूरे इंडिया में छा गए पूरे इंडिया में अभी नॉन प्लेयर हो चुके हैं तो ये प्लेटफॉर्म बहुत ही हमारे ऊपर फायदेमंद रहा कि मैट के ऊपर खेल रहे अल्टीमेट लीग खेल रहे सोनी टीवी के ऊपर तो बहुत अच्छा लग रहा है हमें